तो अगर किसी को ऐसी परेशानी है हिकअप्स की, यानी कि हिचकी से बार बार परेशानी होती है उसको, तो आप छोटा सा प्रयोग कर लेना इसके लिए और पहली बार में ही हिचकी बंद हो जाएगी। हालांकि बहुत सारे प्रयोग है और फिर भी आराम नहीं हो रहा। पहला तो यही है कि हिचकी के दौरान आप थोड़ा सा श्वास अंदर भरें और रोकें थोड़ी देर और फिर छोड़ें उसको, हिचकी बंद हो जाती है। दूसरा आप ये कर लेना, अगर सारे प्रयोग कर लिए हैं फिर भी हिचकी परेशान करती है तो आप पीपली ले लें, थोड़ी सी पीपली यानी कि लॉन्ग पेपर, उसको पीस के बारीक पाउडर बना लें और आधी चम्मच की मात्रा में पीपली का पाउडर ले लें और 1 चम्मच की मात्रा में इसमें शहद मिला लें और अच्छी तरह से चाट लें। 1 घंटे बाद कुछ नाश्ता पानी करें, यानी कुछ खाना पीना 1 घंटे बाद करें। ये दिन में 2 से 3 बार ली जा सकती है। और किसी को ऐसी परेशानी है कुछ भी चीज़ काम नहीं कर रही, ये दे दो, हिचकी बिल्कुल बंद हो जाएगी। और पूरी डिटेल के लिए मेरे यूट्यूब चैनल पर आप चले जाएँ, वहाँ पर देखिए।